तो दोस्तों स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। अब आज की वीडियो तो आप कोई पीसी बिल्ड नहीं है, मैंने एक पीसी बिल्ड किया था और उसमें प्रॉब्लम ये आ रही थी कि ये बहुत ज़्यादा टेम्परेचर इसके ऊपर जा रहे थे। तो मेरी गलती ये थी कि मैंने जो CPU फ़ैन का यूज़ किया था उस CPU फ़ैन को मैंने गलत डायरेक्शन में लगा दिया था। अब देखिए उसमें तो आप किसी भी डायरेक्शन में घुमा सकते हैं अगर आपके पास ग्राफिक कार्ड नहीं लगा हुआ है तो, लेकिन मेरी गलती ये थी कि मैं उसे उल्टे साइड में लगा दिया। अब उस समय मैंने ध्यान नहीं दिया था कि इस पीसी में क्या हो गया है और मैंने उसे इंस्टॉल कर दिया प्रॉपरली। जब भी मैंने विंडोज़ इंस्टॉल किया तो विंडोज़ में थोड़ा सा टाइम लग रहा था, तो मुझे लगा कि शायद ये SSD का प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन थोड़ी देर में ध्यान आया कि नहीं, मैंने जो ये CPU फ़ैन लगाया है इसमें उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अब प्रॉब्लम ये है कि मैंने CPU फ़ैन को गलत डायरेक्शन में लगा दिया था। अब गलत डायरेक्शन में लगाने की वजह से CPU फ़ैन का जो एयर फ्लो था वो दूसरी दिशा में जा रहा था और उसके जो टेम्परेचर थे वो भी हाई हो रहे थे। तो मुझे लगा कि एक्चुअल में प्रॉब्लम कहाँ है, तो उस प्रॉब्लम को डिस्कस करने के लिए मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड कर ली है। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको कैसे उसे सही डायरेक्शन में लगाना है। देखिए मैंने इसको बाहर निकाल लिया था सबसे पहले, अब आपको दिखा देता हूँ कि मैंने उसे प्रॉपरली सही दिशा में लगाया। इस बात को मैंने काफ़ी देर तक चेक किया और उसके बाद ही मुझे पता चला कि मैंने इसे गलत तरीके से इंस्टॉल कर दिया था। अब देखिए एक गलती आपके पीसी को नुकसान पहुंचा सकती है, आपका सारा पैसा बर्बाद कर सकती है। ये बात हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं। लेकिन बात यह है कि जब भी हम पीसी को असेंबल करते हैं या हम बनाते हैं तो उसमें ध्यान देने वाली बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे प्रोसेसर को प्रॉपरली लगाना, रैम को प्रॉपरली लगाना, CPU फ़ैन को प्रॉपरली लगाना, उसमें जो SSD लगती है उसे प्रॉपर तरीके से लगाना। ये सारी चीज़ें तो हम बराबर करते हैं। जो टेक्नीशियन होते हैं, जो रेगुलर जिनका वही काम है, उनसे कोई भी दिक्कत ये जल्दी होती नहीं है। अब प्रॉब्लम ये है कि मैंने इसे बहुत जल्दी असेंबल किया था और इस असेंबल में मुझसे ये गलतियाँ हो गई थी। गलतियाँ सबसे हो जाती हैं और मैं इस गलती को आपको दिखा रहा हूँ, मैं ये बता रहा हूँ कि ताकि कभी आपसे ना हो। और अगर आप पीसी असेंबल करते हैं तो उसमें ये बात ज़रूर ध्यान दें कि इसमें क्या क्या मिस्टेक हो सकता है। अब देखिए मिस्टेक कब होगी, जो नॉर्मल CPU फ़ैन होते हैं उसमें तो कोई मिस्टेक नहीं होगी क्योंकि उसको आपको फिट करना आना चाहिए और वो एक ही फ्लो में जाता है क्योंकि वो आपके मदरबोर्ड को फिट होकर बैठता है। लेकिन जब हम कोई कूलर यूज़ करते हैं जो हैवी होता है तो उसमें डायरेक्शन होते हैं। अब उसमें डायरेक्शन होते हैं, उसमें मार्किंग की हुई होती है, लेकिन अगर आप उस मार्किंग को ध्यान में नहीं रख रहे हैं तो ये गलतियां हो जाती हैं। और यही बात मेरे साथ भी हुई, यही चीज़ मेरे साथ भी हुई। मैंने भी उस गलती को एक्सेप्ट किया और मुझे 100% पता चला कि इस तरह की गलतियां बहुत सारे लोग कर सकते हैं, तो मैंने ये वीडियो बना दी। अब ये वीडियो तो काफ़ी बड़ी है, मैंने पूरे पीसी को फिर से निकाला और उसके साथ में जब मैं निकाल रहा था तो उसका जो बैक साइड का स्क्रू है वो भी पूरा बाहर निकल गया। अब पूरा बाहर निकल गया तो मैंने सारे मदरबोर्ड को बाहर निकाला और उसे फिक्स करने के लिए मैंने उसकी सारी नट बोल्ट को फिर से निकाला, फिर से टाइट किया। ये गलतियाँ हमेशा तो नहीं होती हैं, लेकिन एक बार अगर पीसी बिल्ड हो जाए प्रॉपरली तरीके से और फिर से अगर आपको ये काम करना पड़े तो कैसा लगेगा। सेम वही सारी चीज़ें मेरे साथ भी हुई हैं और मैं भी वही कर रहा हूँ। तो इस वीडियो में आप ये समझ लीजिए कि मैंने जो गलती की थी मैंने आपको बता दी। अगर आप यहाँ तक की चीज़ें समझ गए हैं तो आप आगे जाकर वीडियो देख सकते हैं। अगर नहीं देखना है तो कोई बात नहीं, सारी की सारी जानकारी मैंने यहीं तक दी है। और हाँ, ख़ास बात यह है कि अगर पीसी बिल्ड आप कर रहे हैं तो आपको हर छोटी सी छोटी चीज़ का ध्यान देना है, हर बड़ी सी बड़ी चीज़ का ध्यान देना है, क्योंकि यहाँ पर गलतियाँ सीधा आपका नुकसान होने वाला है। तो इस वीडियो को देखते रहिए आगे। अब मैं यहाँ पर वॉइस अपनी बंद कर रहा हूँ, ऐसी गलती ना हो, मैं आशा करता हूँ। और हमारे चैनल से अगर आप कुछ सीख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर कुछ भी कमेंट्स है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर रिप्लाई दीजिए, मैं आपका उसका रिप्लाई ज़रूर दूँगा, क्योंकि हम रोज़ यही काम करते हैं और इसी तरीके का कंटेंट लाते रहते हैं। तो मिलते हैं आपको किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखिए। यहाँ पर मैंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, बहुत सारी चीज़ें दिखाई हैं। तो मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।
वहाँ पर हम सिर्फ पीसी बिल्ड नहीं करते, आपकी छोटी से लेकर बड़ी समस्या का समाधान करते हैं, चाहे वो हार्डवेयर से रिलेटेड हो या सॉफ्टवेयर से रिलेटेड हो या फिर नेटवर्क से रिलेटेड हो। मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में।